खर्राटे लेना एक आम समस्या है जो न केवल आपको बल्कि आपके आसपास के लोगों को भी परेशान कर सकती है। कुछ विशेष योग और प्राणायाम की मदद से आप खर्राटों की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। भ्रामरी प्राणायाम नाक के मार्ग को खोलने और श्वास को नियमित करने में मदद करता है। उज्जाई प्राणायाम करने से सांस लेने की प्रक्रिया धीमी और गहरी होती है, जिससे श्वास नली खुलती है। कपालभाति प्राणायाम फेफड़ों को साफ करने और श्वास को नियंत्रित करने में मदद करता है। भुजंगासन योग गर्दन और पीठ के निचले हिस्से को मजबूत बनाता है, जिससे श्वास मार्ग खुलता है। शशांकासन से पेट और छाती में खिंचाव आता है, जिससे श्वास लेना आसान होता है। मत्स्यासन योगासन गले और गर्दन को खींचता है, जिससे श्वास मार्ग खुलता है और खर्राटों की समस्या में कमी आती है।